है तकबीर नारायण साल नारायण हैदरी और माय अहले सुन्नत الحمد لله الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على من كان نبيا وآدم بين الماء والطين وعلى آله وأصحابه وذرياته وأهل بيته وعلماء ملته وشهداء محبته وجميع أمته أجمعين أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والبرهان الرشيد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا وبشر المؤمنين بأن لهم من الله فضلا كبيرا آمنت بالله صدق الله مولانا العظيم وبلغنا رسوله النبي الأمين المختار الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والذاكرين الحمد لله رب العالمين قال الله تبارك وتعالى في شأن حبيبه الكريم عليه التحية والتسليم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم وسلم عليك يا محمد صلى الله عليه وسلم والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رحمة للعالمين وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا خاتم النبيين الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا شفيع المذنبين وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا جد الحسن والحسين حمد و سلام کے بعد زینت محفل علماء ذوال احترام بالخصوص ملک خدادات پاکستان سے تشریف لائے ہوئے عظیم اہل سنت والجماعت کے خطیب حضرت علامہ محمد عابد چشتی مدہ ذلہ نورانی اس عظیم الشان خوبصورت مسجد کے خطیب اور مدحان مصطفیٰ بانیان محفل معزز سامعین کرام السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ آج ہماری خوش وقتی ہے کہ ہم آپ کے اس خوبصورت سینٹر میں محترم مکرم جناب مظہر اقبال چودھری صاحب اور ساجد اقبال چودھری صاحب کے والد گرامی کے ختم پاک کے موقع پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی میلاد پاک کی محفل میں حاضری کی سعادت حاصل کر رہے ہیں اللہ تبارک و تعالی ہم سب کی حاضری کو اپنی بارگاہ میں شرف قبولیت عطا فرمائے اور ہم سب کو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سچی غلامی اور سچی محبت عطا فرمائے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سنتوں سے پیار کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور سنت مصطفیٰ کے سانچے میں اپنی زندگی کو ڈھالنے کی سعادت نصیب فرمائے میں آپ کے درمیان زیادہ حائل نہیں رہوں گا تاکہ میں جو پیغام محبت آپ تک پہنچانا چاہوں اچھے انداز میں پہنچا سکوں یہ آواز واپس ہی ٹکرا رہی ہے یہ نعت خوان حضرات کے لیے ٹھیک ہے لیکن مجھ جیسے دھیرے دھیرے بولنے والے کے لیے مناسب نہیں ہوتا بہت شکریہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی مدح و ثنا میں
मैंने सूरह अहज़ाब की रोशन आयात बयिनात को खुतबाए मसूना में पढ़ लिया है। या अय्युहन नबी इन्ना अरसलनाक शाहिदन व मुबशिरन व नदीरा व दाईयन इला अल्लाह बिइज़्निही व सिराजन मुनीरा व बशिरिल मुमिनीन बिअन्न लहुम मिनल्लाह फज़लन कबीरा। ये वो आयतें हैं जिसमें अल्लाह सुबहानहु व तआला ने अपने हबीब मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम की नात बयान फरमाई है। हुजूर की अजमत व शान में पूरा कुरान मौजूद है कि कुरान की हर आयत हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कल्ब अतहर पर नाजिल हुई है और इसमें नात पाक का जो ये गुलदस्ता खुद अल्लाह तबारक व तआला ने सजाया है उसकी मिठास और उसकी हलावत का आलम ही कुछ और है, जिसमें अल्लाह ने अपने हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तमाम औसाफ़े जमीला को एक जगह पर इकट्ठा कर दिया है और हुजूर की शान इन अल्फाज के साथ बयान फरमाई है। या अय्युहन नबी, पहले हुजूर की शान क्या है? या अय्युहन नबी। अब या नबी जो कहते हैं उनका जवाब यहां पर है कि अल्लाह ताला जब इरशाद फरमाता है या नबी तो अल्लाह की जात पर कोई एतराज नहीं करता, तो जब हम या नबी सलाम अलैका कहते हैं तो आपको एतराज की कोई गुंजाइश बाकी नहीं रहती। या अय्युहन नबी, नबी का तर्जमा क्या होता है? ए या का मतलब या अय्युह, ये हुरूफ़ नदाइया में से है और नबी का माना ये होता है कि गैब की खबरें देने वाले, जो आप भी न्यूज़ देते हैं लेकिन हमारे अहमद सरफराज अहमद इरफान फराज साहब लेकिन ये खबरें देते हैं, बोलसन की खबरों को नशर करते हैं, मिलाद पाक के महाफिल को ये मीडिया के ज़रिए लोगों तक ये खबर देते हैं कि बोलसर की इस मस्जिद में आज हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मिलाद का अहतमाम हुआ जिसमें इन इन उलमाए किराम के खिताबात हुए, इन इन मदहान मुस्तफ़ा ने हुजूर की शान बयान फरमाई। ये भी एक खबर देना है लेकिन ये खबर सिर्फ ज़मीनी खबर है और हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हवाले से जो अकीदा रखते हैं कि माज़ल्लाह हुजूर सिर्फ मैसेज देने वाले हैं तो ये गलत है। हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हवाले से सिर्फ ये अकीदा रखना ये हमारे आमाल को बर्बाद कर देने वाला अकीदा है। हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सिर्फ मैसेंजर ही नहीं बल्कि आपको इख्तियार के साथ मैसेज देने का अधिकार अल्लाह तबारक व तआला ने अता फरमाया है। तो यहाँ पर बहुत कुछ कहा जा सकता है लेकिन नबी का सीधा और सादा तर्जमा यह है कि गैब की खबरें देने वाले, यानी गैब में बहुत कुछ है जो हम आंखों से नहीं देख सकते उसे गैब कहते हैं। अब आसमान पर क्या है हमें तो नहीं मालूम, हमारी निगाह वहां तक नहीं पहुंच सकती लेकिन नबी वो होते हैं जिनको अल्लाह तबारक व तआला ने आसमानों की भी आसमानों का भी इल्म अता फरमाया है और फिर जितनी भी गैब की बातें हैं वो नबी लोगों के सामने पेश करते हैं। या अय्युहन नबी, फिर इन्ना फरमाया गया कि जब इन्ना का लफ्ज अरबी जबान में आता है तो फिर उसमें एक वजन आता है, तहकीक आती है, इन्ना अरसलनाका और फिर यहां पर भी साथ में और ना लगा दिया गया मुतकल्लिम का सेगा कि उससे और एक वजन पैदा हो गया कि हमने भेजा है ताकि कोई एतराज न करे कि ये अपनी तरफ से आए हैं। अल्लाह सुबहानहु व ताला जिसने लफ्ज़े कुन से इस कायनात की तख्लीक फरमाई है वो अल्लाह इरशाद फरमाता है अरसलनाका मैंने तुम्हारी तरफ भेजा है। क्या भेजा है? नबी को भेजा है। फिर इन्ना अरसलनाका शाहिदन व मुबशिरा, शाहिद और मुबशिर बनाकर, शाहिद गवाह को कहते हैं किसी भी मामले में जो
गवाह होता है विटनेस, उसकी गवाही कब कबूल होती है? जब उसने अपने माथे की आंखों से सब कुछ देखा हो, तब। बगैर आंखों से देखी हुई गवाही काबिले कबूल नहीं होती। मसलन कोई हमारे पास आए और हमें कहे कि हमने चांद को देखा है, या आप यहां की कोर्ट में चले जाएं, मर्डर का केस है, तो वो पूरी उस पर जरोतादीर होती है कि आपने किसी के कत्ल को किस अंदाज में देखा है, उसने किस अंदाज में वारदात की है, तमाम इस पर जरोतादीर होती है और फिर जज उसका फैसला करता है। यहां पर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए शाहिद का लफ्ज इस्तेमाल फरमाया गया। शाहिद का माना क्या होता है? गवाह। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमें देखते हैं, हमारे आमाल पर भी गवाह हैं, और कल बरोज़े कयामत हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमारी गवाही देंगे। और सिर्फ हमारी नहीं बल्कि अंबियाए साबिकीन की भी गवाही देंगे। लिहाजा ये अकीदा रखना यहां पर वाज़े हो गया। फिर मुबश्शिर कहते हैं खुशखबरी सुनाने वाले। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें खुशखबरियां सुनाई हैं। खैर, इन अल्फाज पर मैं अगर तफसीर पेश करने जाऊं तो शायद मैं आपके मुकर्रर खुसूसी का वक्त ले लूंगा, लेकिन चंद अशआर पर मैं अपनी इस गुफ्तगू को खत्म करूंगा। मन्ना अलैना रब्बुना इज़ बअथ मुहम्मदा अय्यदहु बिअय्दिही अय्यदना बिअहमदा अरसलहु मुबश्शिरन अरसलहु मुमज्जदा सल्लु अलैहि दाइमन सल्लु अलैहि सरमदा। अल्लाह की सरताबा कदम शान है ये, अल्लाह की सरताबा कदम शान है ये, इंसान नहीं इंसान वो इंसान है ये। कुरान तो ईमान बताता है इन्हें, कुरान तो ईमान बताता है इन्हें, ईमान ये कहता है मेरी जान है ये। मैं दिल की अथा गहराइयों से मेज़बान महफिल जनाब मजहर इकबाल चौधरी साहब और साजिद इकबाल चौधरी साहब का ममनून हूँ। अल्लाह तबारक व तआला इनके वालिद गिरामी को जन्नत में आला मकाम अता फरमाए, इन भाइयों को सब्र व तहम्मुल के साथ अपनी ज़िंदगी को गुजारने की तौफीक अता फरमाए, और ये मोहब्बतों के चिराग इनकी आने वाली नस्लों में भी अल्लाह ताला उजागर फरमाए। आप जहाँ अपने अकीदे की हिफाजत करते हुए महफिल मिलाद को सजाए हुए हैं, आपको चाहिए कि ये मोहब्बतें अपनी आने वाली ये यंग नस्ल जो है उनमें आप मुंतकिल करें। इंशाल्लाह नेक्स्ट संडे को मगरिब की नमाज के बाद आपके इलाके की जो मरकजी जामे मस्जिद गौसिया बरचली स्ट्रीट होलसेल है, वहाँ पर अज़ीम शान सालाना 11वीं शरीफ का प्रोग्राम होगा, जिसमें इंशाल्लाह उर्दू में भी खिताबात होंगे, इंग्लिश में भी हमने ख़ास तौर पर बच्चों के लिए बेहतरीन स्पीकर को मदऊ किया है जो इंग्लिश में आपके बच्चों के दिलों में हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत को उजागर करेंगे, औलियाए किराम की शान को बयान करेंगे। नात खान भी हमने वो मुंतखब किए हैं कि जो अरबी में भी नात पढ़ेंगे, इंग्लिश में भी नात पढ़ेंगे, उर्दू में भी नात पढ़ेंगे, ताकि जो मोहब्बत आपके पास में नात के वक्त देख रहा हूँ, आपकी ये नस्ल जो नहीं समझ रही है, इंशाल्लाह वो नात खान उसका तर्जमा अरबी का इंग्लिश में और फिर इंग्लिश का उर्दू में करके आपके बच्चों के दिलों के अंदर हुजूर की मोहब्बत के चिराग को रोशन करेंगे। मैं तमाम को यहाँ पर दावत देता हूँ, जितने भी बड़े हैं, बुजुर्ग हैं, इमाम हजरात हैं, उन तमाम से कि आप आइंदा संडे को, नेक्स्ट इतवार को आप जामे मस्जिद गौसिया बरचली स्ट्रीट में तशरीफ़ लाएँ और उस प्रोग्राम को कामयाब बनाएँ। जज़ाकुमुल्लाहु खैरुल जज़ा। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह।